إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير محترم بزرگوں اسلامی نوجوانوں اگر میری آواز خواتین تک پہنچتی ہیں تو محترم مکرم خواتین حضرات آج ہمیں بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ وجوہ نیرہ یا روشن چہروں کو دیکھ کر جو علم کی تڑپ میں یہاں پر جمع ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے بھی کچھ علمی باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے ابھی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئی جس میں اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے تم سے یہود و نصارہ کبھی بھی راضی نہیں ہوں گے یہاں تک کہ تم ان کے ملت کی اتباع کر لو آپ کہہ دیجئے بے شک ہدایت اللہ ہی کی ہدایت ہے اگر تم نے ہدایت کے ملنے کے باوجود ان کے نفسانی خواہشات کی پیروی کی تمہارے لیے اللہ کی طرف سے کوئی دوست نہیں ہے اور نہ ہی کوئی مددگار محترم دوست اور بھائیوں یہ حق و باطل کی کشمکش بہت زمانے سے چلی آ رہی ہے بلکہ جب سے دنیا قائم ہے تب سے یہ حق و باطل کی کشمکش چلی آ رہی ہے یہود و نصارہ کے بارے میں ہم روزانہ ہر نماز کے اندر ہر رکعت کے اندر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اے اللہ ان کے راستے سے ہمیں بچا جن پہ تیرا غضب ہوا جو گمراہ ہو گئے یعنی یہود و نصارہ مراد اور یہ وہ دو ملتیں ہیں اس کی اتباع امت مسلمہ کرے گی لَتَتَّبِعَنَّ سَنَنَ مَنْ قَالَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَذْبَ النَّالِ بِالنَّالِ تم ضرور ان کی پیروی کرو گے ان کے راستے پر راستوں پر چلو گے حذب النال بالنال کچھ فرق باقی نہیں رہے گا ان کے اور تمہارے میں جیسے دو چپلوں کے درمیان میں کوئی فرق باقی نہیں رہتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرمائی اور یہ برابر مسلمانوں سے دشمنی کرتے آ رہے ہیں جبکہ یہ دونوں ملتیں جب اللہ تبارک تعالیٰ ان کے پاس پیغام بھیجا تورات اور انجیل کی شکل میں وہ پیغام حق تھا لیکن دونوں نے اللہ کے دیے ہوئے پیغام کو اپنے پیٹھ پیچھے اٹھا کر رکھا اور وہ راستے سے بھٹک گئے اور چاہتے ہیں کہ ہم بھی راستے سے بھٹک جائیں اس کے لیے رات و دن کوشش ہو رہی ہے جس کے لیے انہوں نے ایک فوج تیار کی ہے جن کا نام مستشرقین ہے آج ہم انشاءاللہ مستشرقین کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے اور اسلام کے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ ان کا رویہ کیا ہے یہ بھی معلوم کرنے کی کوشش کریں گے اور یہ حقیقت سب کو معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایشین کنٹریز جس کے اندر ہمارا ہندوستان ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں سے نوازا جبکہ اس کے مقابلے میں
यूरोप कंट्रीज़ को अल्लाह तबारक ताला ने बहुत सी नेमतों से महरूम किया। जब उन्होंने देखा सारी पैदावार यहाँ है, सारे ख़जाने यहाँ हैं, सारे जवाहरात यहाँ हैं, हीरे जवाहर यहाँ हैं, पेट्रोल यहाँ है, सारी चीज़ें यहाँ हैं, और उनको अल्लाह तबारक ने सारी चीज़ों से महरूम रखा, खाने के मोहताज, सोने के लिए बिस्तर के मोहताज, सर छुपाने के लिए घर के मोहताज, इन लुटेरे ने एक प्लान बनाया, अब हमारे लिए ज़िंदगी नहीं है, ज़िंदगी हमारी बननी है तो एक ही रास्ता है, तीन किस्म के फौज तैयार करें, एशिया को लूट कर लाएं, फिर हमारा काम चलेगा। चुनांचे उन्होंने तीन फौज बनाए, एक का नाम मुस्तशिकीन, दूसरी फौज का नाम मुनस्सिरीन, तीसरी फौज का नाम मुस्तामिरीन। इनमें से सिर्फ मैं मुस्तशिकीन के बारे में चंद बातें आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा। मुस्तशिकीन ये हकीकत में कशाफ हैं, जैसे टॉर्च लाइट होता ना। यूरोप से फौज आई अपने एशियन कंट्री के अंदर, कहाँ तहजीब है, कहाँ दीन है और कहाँ ख़जाने हैं और कहाँ पर रॉ मटेरियल है उनके लिए, सारी चीज़ों का अंदाज़ा लगाया और यहाँ से यूरोप के लिए मालूमात उन्होंने भेजे। और जो मालूमात वहाँ पर मिली तो दो किस्म की फ़ौज वहाँ से आई, एक मुस्तामिरीन दीन का ढोंग रचाते हुए, हकीकत में दीन से उन्हें कोई मोहब्बत नहीं है, सिर्फ वो दीन जो मनसूख हो चुका है, वो दीन वो शरीयत जो सिर्फ बनू इसराइल के नबी के अल्लाह तबारक ताला ने भेजी थी, उसको आलमी शरीयत और आलमी दीन बनाया नसरानियत को इस्लाम के मुकाबले में। और मुनस्सिरीन आए और आखिरी उनका हरबा मुस्तामिरीन से हुआ और वो आकर पूरे तौर पर विराजमान हो गए, तो दुनिया ने झीला और एशियन कंट्रीज़ की परेशानियां बढ़ती गई। अगरचे के बज़ाहिर उन्होंने अपना जो तसल्लुत है वो तो छोड़ दिया बज़ाहिर, लेकिन आज भी उनके पीछे पीछे हम चल रहे हैं, हमारे में झगड़े डाले, कश्मीर को पाकिस्तान हिंदुस्तान की लड़ाई का संगम बना दिया, और एक तरफ राम मंदिर जिसको मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान में झगड़े का बाइस बना दिया। इस तरह के कितने ऐसे डिवाइड एंड रूल के तौर पर, जब वो मुसैतर थे तब भी ये काम कर रहे थे, अब हमसे हट गए बराबर ये काम कर रहे हैं। अब आइए इनके बारे में ज़रा सा गौर किया जाए, ये कहाँ से पैदा हुए और कहाँ से इनकी पैदावार है और कब से ये एशियन कंट्रीज़ पर इन्होंने नज़र रखा। तो बताया जाता है इस्कंदरिया ये यूनान के मातहत था, उस वक्त एक यूरोपी पास्टर वहाँ पर आया था और वहाँ से उनकी आमद शुरू हुई, फिर एशियन कंट्रीज़ को यानी एशिया के जो ममालिक हैं उनको उनका इक्तिशाफ करने के इरादे से कुछ लोग आए थे, उनके नाम मैं बताऊंगा तो आप कहेंगे ये तो सयाह थे, लेकिन हकीकत में ये मुस्तशिकीन थे। मार्को पोलो नाम कभी सुना है तारीख़ के अंदर, ज़रूर सुना होगा, जो 1323 में हिंदुस्तान आया था, कोलंबस इसका नाम भी आपने सुना होगा, ये 1492 1492 में हिंदुस्तान आया था, और वास्को डी गामा जिसका नाम भी आप लोगों ने सुना है 1498 1498 में हिंदुस्तान आया था, और ये लोग पूरे के पूरे मुस्तशिकीन थे, सयाह के नाम से जानते हैं, लेकिन
استشراق کے معنی کیا ہیں عربی جاننے والے جانتے ہیں، طلب الشرق، اور اس کی تعریف کرتے ہوئے ایک عالم دین نے اس طریقے سے لکھا ہے، استشراق الاستشراق علم يتناول المجتمعات الشرقية بالدراسة والتحليل من قبل علماء الغرب دراسة أكاديمية يقوم بها الغربيون كافرون من أهل الكتاب بوجه خاص للإسلام والمسلمين من شتى الجوانب عقيدة وشريعة وثقافة وحضارة وتاريخا ونظما وثروات وإمكانيات بهدف التشويه وفرض الطبيعة للغرب. اس کی تعریف میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایسا علم ہے جو مشرقی سوسائٹیوں کو اپنے ریسرچ میں لیتا اور اس کی تحلیل کرتا، اور یہ علماء غرب کی طرف سے ہوتا ہے، مغربی علماء کی طرف سے، اور اس کی انہوں نے اکیڈمی دراسہ نام دیا ہے، اور اس کو قائم کرنے والے وہ مغرب کے یعنی علماء ہیں جو کافر ہیں، اہل کتاب میں سے ہیں، اور وہ اسلام کو مطالعہ کرتے ہیں، خاص کر کے مسلمانوں کا مطالعہ کرتے ہیں مختلف جوانب سے، ان کے عقیدہ اور ان کی شریعت اور ان کی ثقافت اور ان کی حضارت، اور اسی طریقے ان کی تاریخ اور ان کا نظام اور ان کے امکانیات اور ان کے مال و دولت، ان تمام کا وہ مطالعہ کرتے ہیں، اور ان کا ارادہ یہ ہوتا ہے، ان کا دراسہ کرتے ہیں، ان کا ارادہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو بالکل شبہات میں ڈال دیں، اور شبہات میں ڈال کر اسلام کو نیچا بتائیں اور کرسچینٹی کو یا یہودیت کو اونچا بتائیں، اور ایشیا کو یورپ کے ماتحت کر دیں، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. کیونکہ آج یورپ اسلام کے سامنے ہتھیار ڈال چکا ہے، اپنے ادیان کو چھوڑ چکا ہے. جس وقت میں یو کے گیا تھا اسی کام کے سلسلے میں، مستشرقین کو پہچاننے کے لیے، ان کا دراسے کے لیے میں وہاں پر گیا تھا، تو ہمیں نے دیکھا کہ اب وہاں کے لوگ کرسچینٹی کو چھوڑ چکے ہیں، اور موبل چرچ جو بنائے گئے ہیں ان کے دکانوں کے سامنے، ان کے گھروں کے سامنے آ کر ٹھہرتے ہیں، وہاں بھی کچھ پیسہ ڈالنا ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے. چنانچہ کوئی بھی شخص اپنے آپ کو عیسائی کہنا بھی پسند نہیں کرتا ہے. مرد و شماری کا جو فارم ہوتا ہے اس کے اندر انہوں نے ایک کالم ہی نکال دیا ہے کہ تمہارا دین کیا ہے. مسلمان شوق سے اپنا دین اسلام لکھاتا ہے، لیکن وہ لوگ اپنا دین نصرانیت لکھانے میں بہت ہچکچاتے ہیں. کہ ایسا نہ ہو کہ وہ لوگ نہ لکھائے اور مسلمان لکھائے، مسلمان کی تعداد بڑھ جائے، چنانچہ اس کالم ہی کو انہوں نے حذف کر دیا، اور عیسائیت کو انہوں نے پوری طرح سے سمجھا ہے. لیکن اسلام کے مقابلے ان کے پاس بھی ایک دین ہو، اس لیے اس کو نمک مرچ ملا کر چمک دمک کے ساتھ لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اسے دین کو پھیلانے کے لیے آئے ہیں. حالانکہ ان کا مقصد عوام کو جنت میں لے جانا نہیں ہوتا، ان کا مقصد اس دین کے ذریعے ایشیا کے لوگوں کو اپنے تابع بنانا، ان کا مقصد دوسرا اور مقصد نہیں. تو آئیے ذرا سا ان کے کام کیا ہوتے ہیں. سر ولیم جونز آربری اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ متفق علیہ، جس پر تمام علماء نے اتفاق کیا ہے کہ صحیح معنوں میں سب سے پہلا مستشرق اس ہندوستان کے اندر قدم رکھا تو سر ولیم جونز ہے. سنسکرت جانتا تھا، عربی جانتا تھا، اور فارسی جانتا تھا، تین زبانوں کا ماہر تھا. جب وہ کلکتہ پہنچا اپنے قدم جمانے کے لیے، اس نے ایک پیشہ اختیار کیا. کیا پیشہ پتا ہے؟ مونچی کا پیشہ، جوتے سینے کا پیشہ. پلیٹ فارم پر بیٹھتا تھا، جوتیاں سیتا تھا، لوگوں کا مطالعہ کرتا تھا، اور اس طریقے سے آہستہ آہستہ آگے بڑھتے بڑھتے ایشیاٹک سوسائٹی اس نے قائم کیا. اور آج نیشنل لائبریری میں اس کے کئی کتابیں، بلکہ اس کے جمائے ہوا مواد وہاں پر آج بھی موجود ہے. لیکن اس کے مقابلے میں انہوں نے یہاں سے خوب لوٹا، خوب جمع کیا، اور خوب لے کر یورپ گئے، اور آج اس سرمایہ کے ذریعے وہ لوگ کما رہے ہیں. اور جس وقت اس تھیسس کو جمع کرنے کے لیے میں یو کے گیا ہوا تھا، تو وہاں میں نے برٹش لائبریری میں نے دیکھی،
पूरा एक सिटी है और उसके अंदर इंडियन ऑफिस लाइब्रेरी जो हिंदुस्तान की ज़बानों पर मुश्तमिल किताबों की लाइब्रेरी है, तो हर ज़बान के लिए एक बहुत बड़ी इमारत है। और इस तरीके से सारी दुनिया से लोग इल्म के प्यासे वहाँ पहुँचते हैं और ये एक दिन का 6 पाउंड अदा करके उसे लाइब्रेरी के अंदर यानी दाखिल होना है। तो इस तरीके से सारी सहूलतों उन्होंने रखा है। तो कहने का मतलब ये है कि इल्म को उन्होंने ख़रीदा और आज बेच रहे हैं, जो इल्म हमारे पास था लेकिन हमने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी, बहुत सी चीज़ों को हमने ज़ाया कर दिया। और वहाँ पर मैंने जाकर देखा कि एक एक किताब की उन्होंने ऐसी ऐसी हिफाजत की है। ये किताब जिसको मैं उनसे मुतालबा किया था, नाम लेकर मैं समझ रहा हूँ बहुत बड़ी किताब है, देखा गया तो एक सफ़ा है, एक ही वर्क़ा है और कहीं कहीं दीमक भी खा चुका है, लेकिन उन्होंने एक चमड़ी के थैली में उसको इसकी हिफाजत कर रखी है, उसके अंदर मसाले जात डाले हैं ताकि वो कागज़ ख़त्म ना हो जाए। और ये कागज़ था ग़ुलाम मोहम्मद क़ादियानी ने क़ुदस के नाम से एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस करके उसके अंदर 3 दावे उसके अंदर उसने पेश किए थे। बहरहाल उसने कहा था कि मैं मुसलमानों के लिए निजात दहिंदा बनाकर भेजा गया हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीवती अवतार बनाकर, यानी दूसरी अवतार मोहम्मद दूसरी मरतबे इस दुनिया के अंदर आ गए मेरी शक्ल में, ये कहता था ग़ुलाम मोहम्मद क़ादियानी नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। और नसारा के लिए इब्ने मरियम बनाकर भेजा गया हूँ, इससे पहले जो ईसा अलैहिस्सलाम आए थे वो इसराइली थे और उनको बड़ी गालियां देता है और कहता कि मैं इब्ने मरियम हूँ और मैं इस दुनिया से उठा लिया जाऊँगा। और तीसरा दावा उसने किया है कि मैं हिंदुओं की निजात के लिए कृष्ण के अवतार बनाकर भेजा गया। ये ग़ुलाम अहमद क़ादियानी है जिसको हम इस्लाम का एक फ़िरका समझते हैं, एक फ़िरका नहीं है, एक मुस्तकिल दीन है। इनकी जन्नत अलग है, इनका नबी अलग है, इनके जिब्राइल अलग हैं, इनका किताब अलग है। तो बहरहाल ऐसे मौके पर चंद वो बातें जो मुस्तशीन से मुतालिक है मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। तो फंडर एक और मुस्तशिक है जिसने इस्लाम के ऊपर बहुत से शुबहात पेश किए। ये किताब उसने लिखा मीज़ानुल हक और दूसरी किताब उसने लिखी तरीक़े हयात, जिसके अंदर इस्लाम के बारे में मुख्तलिफ शुबहात उसके अंदर पेश किए और इसका जवाब देने के लिए सर सैद अहमद ख़ान तैयार हो गए थे। कहा कि हैत इन्हें इसके अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी इसने तौहीन की है, मैं जाऊंगा तो यूरोप जिससे जिस मसादिर जिस सोर्सेस के ऊपर उसने एतमाद किया है उन्हीं सोर्सेस से मैं ये साबित करूंगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हकीकी मानों में अल्लाह के पैगम्बर हैं। वो लिखते हैं कि मैं वो सैद ख़ानदान से थे, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा होने की वजह से जब मैंने किताबें पढ़ी तो मेरा दिल कोयला बन गया जलकर, लेकिन जब गए वहाँ पर उनका ब्रेन वॉश किया गया, फिर वापस लौटे तो वही का भी इनकार किया, नबूवत को भी उन्होंने बदल डाला, जिन्नात की उन्होंने तस्वीर अलग कर दी और जन्नत की तस्वीर अलग कर दी, जहन्नम की तस्वीर अलग कर दी। इस तरीके से वो कहते हैं कि नबूवत कोई अल्लाह का अतिया नहीं है, नबूवत एक फितरी चीज़ है, एक फितरी मलका है इंसान के अंदर, और नबी माँ के पेट में भी नबी होता है, बाहर निकलने की भी नबी होता है। जैसे दूसरे जो सलाहियतें इंसान को दी गई हैं, एक शायर शायरी के अंदर माहिर हो जाए तो शेर शायरी के अंदर वो नबी है, उसी तरीके से एक लोहार लोहे के काम में अगर माहिर हो जाए तो लोहे के काम के अंदर वो नबी है। उसी तरीके से दुनिया की इस्लाह के लिए कोई शख्स उठता है तो वो नबी कहलाता है। मावराए कायनात से कोई चीज़ उसके पास नहीं आती, कहता है कहते हैं वही के बारे में उन्होंने लिखा है कि वही कोई बाहर वाली ऊपर से आने वाली चीज़ नहीं है, इन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल से निकलती थी बातें और आप ही के दिल पर उतरती थी। इसकी मिसाल ऐसी है जैसे फाउंटेन है, नीचे से फव्वारा उठता है, पानी उठाता है, फिर उसी जगह पानी को फेंकता है। तो बात यही थी, जिब्राइल कोई परछाइयाँ थी जिनको देखते थे। इस तरीके से बड़े बड़े उलमा पर उन्होंने काम किया। सर सैद अहमद ख़ान अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के बानी थे और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाही अलैह आप ज़रूर कहेंगे, लेकिन आप पर भी उन्होंने काम किया, अल्लामा इकबाल पर भी उन्होंने काम किया,
अल्लाह इकबाल मुतासिर होकर कहते हैं कि वही ये कसबी चीज़ है। सस्ता इब्न खान ने कहा कि फितरी चीज़ है, लेकिन अल्लामा इकबाल ने कहा कि कसबी चीज़ है। नबुव्वत और विलायत ये दोनों बराबर बराबर हैं। एक वली और एक नबी दोनों परवास करते हैं, अल्लाह तक पहुंचते हैं। वहां पहुंचने के बाद वली जब अल्लाह को देखता है तो अल्लाह के साथ मिल जाता है, बंदा और माबूद दोनों एक हो जाते हैं। लेकिन नबी जब अल्लाह से मिलता है तो वहाँ से पैगाम लेता है, इनकलाब इस दुनिया में बरपा करने के लिए वापस होता है। लेकिन दोनों की मेहनतें हैं। चुनाच उन्होंने लिखा, कांट यूरोपी मुस्तशिक है, उसके बारे में कहा कि इसको नबूवत यानी गोया के नबी था। अल्लामा रूमी के बारे में उन्होंने लिखा है कि ये तकरीबन ये भी नबी थे। तो यही तमाम चीज़ें थीं खादियानियत के लिए जो रास्ता खोली। जब कांट नबी हो सकता है, अल्लामा रूमी नबी हो सकते हैं, तो मैं क्यों नबी नहीं हो सकता? उसने भी अपनी यानी गुलाम अहमद कादियानी नबी का दावा कर दिया। तो इस तरीके से लॉर्ड मीकाले ने हिंदुस्तान के अंदर तालीमी निज़ाम को, तालीमी निसाब को उसने मुकर्रर किया। कहा कि इस तालीमी निसाब को पढ़कर यूरोप के दिलदादा हो जाएंगे, यूरोप के मुत्तबे हो जाएंगे। वैसे उसने अपने मनहज को और अपने सिलेबस को मुकर्रर किया। और विलियम म्योर इसने लिखी थी हयात मोहम्मद के नाम से किताब, ये भी हिंदुस्तान के अंदर आया। और उसी तरीके से W.W. Hunter का नाम आपने सुना होगा। W.W. Hunter ये लखनऊ उस इलाके का गवर्नर था विक्टोरिया रानी की तरफ से। उसको जब हुक्म मिला कि यानी हिंदुस्तान के मुख्तलिफ सोसाइटियों को देखे, उनका मुताला करे और उसके बारे में तफसीली रिपोर्ट भेजे, तो उसने आखिर में भेज बदल कर एक मुसलमान के भेस में आकर सारे जितनी भी जमातें थी और जितनी भी यानी फ़िरक़े थे तमाम के अंदर घुसकर उसने आखिर में लिखता है, एक विक्टोरिया रानी की बड़ी यानी गफलत होगी कि वो अपने मातहत जो रियाया है उनको न पहचाने। उसके बाद लिखता है कि सारे फ़िरक़े, सारे मसालिक और सारी जमातें तुम्हारे मातहत आ सकती हैं, लेकिन ये एक जमात है तुम्हारे मातहत नहीं आ सकती, वो है अहलुल हदीस, जिसको उन्होंने वहाबी यानी मोमेंट नाम उन्होंने रखा। और वहाबीज़म उन्होंने कहा कि वहाबीज़म तुम्हारे मातहत नहीं हो सकती। और वजह क्या है? इनके अंदर जिहादी जज्बा है और इनके अंदर सुन्नतों से मोहब्बत है। उसके बाद उसने बड़ी तौज़ीह फरमाई है, यानी अहले हदीस और सलफियों की तौज़ीह, उनका दाई कैसे होता है। एक जगह W.W. Hunter लिखता है कि उनका दाई उसकी शबीह उसने बताई है, कहा कि वो निस्फ साख यानी आधी पिंडली तक अपना इजार पहनता है और कान में अपना मिसवाक लगाए रखता है और गधे पर सवार होता है, परागंदा बाल होते हैं, किसी भी खरिये में जाता है, खरिये के बीच पहुंचता है, गधे को कहीं बांधता है, वो अल्लाह वालों अब अल्लाह वालों का नारा लगाता है। जब लोग जमा होते हैं तो खाल अल्लाह खाल रसूल कहते हुए वहाँ से निकल जाता है। ये W.W. Hunter था, तो इसने बड़ी ख़तरनाक बातें लिखीं। और इसके अलावा दुनिया के अंदर बहुत से मुस्तशिक पैदा हुए हैं जो इस्लाम पर हमला करने के लिए। गोल्ड जहर ये भी एक जर्मन का मुस्तशिक था, ये यहूदी मुस्तशिक था, जिसने जब इरादा किया कि इस्लाम के अंदर शुभात निकाल कर मुसलमानों के जहनों में इस्लाम के बारे में शुभात पैदा कर दे ताकि वो इस्लाम को छोड़ दे। चुनाचे उसने पूरे जितने एशियन ममालिक खुसूसन इस्लामी ममालिक थे तमाम को उसने दौरा किया, किताबों को जमाया, 30 साल तक कलम लेकर उन किताबों पर बैठा। आखिरकार उसने किताब लिखी जिसको अरबी जबान में तर्जुमा किया गया है, अल-अकीदा व शरिया। आज यूरोपीय लाइब्रेरियों के अंदर वही इस्लाम के लिए इंसाइक्लोपीडिया है, कोई भी शख्स इस्लाम के बारे में मुताला करना चाहता तो वही किताब पढ़ता है। और पता है इसके अंदर उसने लिखा है, इस्लाम की सोच दो चीज़ों में बटी हुई थी, एक इत्तेजा
अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की थी और इत्तेजा यानि इमाम गजाली की थी, लेकिन दुनिया ने आखिरकार इमाम गजाली की इत्तेजा पर इत्तेफाक किया बल्कि उस पर इजमा हो गया। इसलिए आज कुब्बे जुब्बे और इसी तरह से दरगाह हैं, ये सारी की सारी उन्हीं की इत्तेजा का नतीजा है। अगरचे के इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के मानने वाले उनके मुत्तबईन अगरचे के वसाइक़ क़दीमा से बात करते हैं, सही अथेंटिक हदीसों से बात करते हैं, उसके बावजूद दुनिया ने उनके ऊपर इत्तेफाक किया, उनके मज़हब के ऊपर इत्तेफाक किया। इसलिए आज ये सलफ़ी हजरात क्या कहलाएंगे, इस दौर के खवारिज कहलाएंगे। और इसी बेंगलुरु के अंदर जब लोगों ने सलफियों पर हमला किया तो वही नारे लगाए जो मुस्तशरीन ने नारे लगाए थे। इस दौर के ये खवारिज हैं, पूरी अहले सुन्नत को इकट्ठा होना चाहिए, इनके खिलाफ लड़ना चाहिए, जिस तरह से सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने, ये उस दौर के अहले सुन्नत वल जमात ने खवारिज के खिलाफ जंगें लड़ी थी। और एक जगह मुस्तशरक गोलजी है लिखता है कि शेख इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इल्म के बम ज़मीन दोस्त करके वो गए हैं, ज़मीन में छुपा कर गए हैं, और वो बम इल्म के वो बम फोड़ने के लिए, जलाने के लिए बहुत से उलमा आएंगे, उनमें से एक शेख मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब भी है, ऐसे बहुत से लोग निकलेंगे। तो आगाह करता है और बताता है ये सलफियत हमारे मुकाबले में है। उसके बाद किसी दीन से वो लोग बेजार नहीं, किसी फ़िरक़े से वो लोग बेजार नहीं, और फ़िरक़ों को ईजाद करने में उनका बड़ा हिस्सा है। चुनांचे अपनी बहस के अंदर मैंने फ़िरक़े नेचरियत, फ़िरक़े क़ादियानियत, फ़िरक़े दीन क़ादियानियत, उसी तरीके से फ़िरक़े बरेलवियत, फ़िरक़े देवबंदियत, फ़िरक़े उसी तरीके से अहल कुरान जो मुनकरीन हदीस हैं, इन तमाम पर मैंने तहकीक की है। और तहकीक करने से पता चला इन्हीं मुस्तशरीकीन की ईजाद है। चुनांचे तीन अहमद को उन्होंने चुना था, अहमद रज़ा ख़ान, सर सैद अहमद ख़ान और तीसरे ग़ुलाम अहमद क़ादियानी। इन तीन अहमदों को उन्होंने सेलेक्ट किया था और तीनों से तीन काम लिया। और मैंने वहाँ जाकर देखा अहमद रज़ा ख़ान बरेली को उन्होंने हीरो करार दिया है। कहते हैं कि इस्लाम के ख़िलाफ़, इस्लाम के जो उसूल हैं उसके ख़िलाफ़ सबसे पहले नारा लगाने वाला वही शख्स था, इसलिए इस्लाम का हीरो कहलाया, सबसे पहले बगावत करने वाला ही शख्स था। इसको बहुत उछाला उन्होंने, से चाहा कि एक ऐसा मज़हब इस्लाम के अंदर तैयार कर दें जो बिल्कुल ईसाइत के बराबर हो। चुनाचे आप कई आपस में यानी मुतशाबिह चीज़ें देखेंगे बरेलवियत और ईसाइत के अंदर, जिस तरीके से बरेलवियत, जिस तरीके से ईसाइयों ने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटा हैं और अल्लाह को छोड़कर उनकी पूजा कर लेना काफ़ी है, बिल्कुल उसी तरीके से बरेलवियों ने कहा कि जिस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए तो वहाँ जो अपनी शबी वहाँ पर है, अहमद और अहद के दरमियान में कोई फ़र्क नहीं, मीम का फ़र्क है, अपने आप को वहाँ पर अर्श अज़ीम के ऊपर मुस्तवी देखा था, वही जो मुस्तवी अर्श था उतर पड़ा मदीने में खुदा बनकर, इसने नारा लगाया उसने। और बिल्कुल यानी ईसाइत के मुताबिक है, तुम हज़ार गुनाह कर लो, ये एक मरतबे नबी की कब्र पर जाकर इस्तिग़फ़ार करो, नबी से इस्तिग़फ़ार तलब करो, सारे गुनाह माफ़, जिस तरीके से सारे जितने भी गुनाह कर लो ये एक मरतबे क्रॉस के सामने जो सलीब है उसके सामने जाकर अपने गुनाहों का एतराफ़ करो तो सारे के सारे माफ़ हैं। तो आप साल भर सोते रहें लेकिन ये एक मरतबे जैसे ईसाई क्रिसमस करते हैं उस तरीके से मीरादुन्नबी के जलसे कर लो, मसला ख़त्म। कितनी मुतशाबहात है देखें। तो इसके अंदर वो लोग कामयाब हो गए, ईसाइत के जैसा इस्लाम के अंदर भी एक फ़िरका बनाए और ईसाइत के जैसा एक मज़हब बनाए, उसके अंदर कामयाब हो गए। और कहा कि जिस तरीके से यानी अरब का एक नबी था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक अजम का नबी बनाया जाए ताकि मुसलमानों के अंदर दराग पैदा हो जाए, दरार पैदा हो जाए, दो यानी दो उम्मतों के अंदर बढ़ जाए, एक अरब उम्मत एक अजम उम्मत। चुनाने अजमियों के अंदर भी इसने उन्होंने एक पैगंबर को खड़ा किया था, वो था ग़ुलाम अहमद क़ादियानी। ग़ुलाम अहमद क़ादियानी दावा करता है कि मेरे पास किताब है, ये किताब मुबीन के नाम से नाजिल हुई थी और मैंने जिब्राइल को देखा था और जिब्राइल एक अंग्रेज़ की शक्ल में थे, दाढ़ी मुंडे हुए मेज़ पर बैठे हुए, और उन्होंने मुझसे अंग्रेज़ी में बात की।
अंग्रेज़ी में मुझ पर वही नाजिल होती। और उसने कहा कि हमारे लिए जिसे जन्नतुल बकी मदीने के अंदर है, वैसे भी यहाँ पर बहिश्ती खबर है वो है कादियान के अंदर है, जो भी वहाँ पर दफन होगा सीधे सीधे जन्नत में जाएगा। और मैं कहता हूँ कि जन्नत भी कोई निराली जन्नत होगी, उस जन्नत में दाखिल होना सीधे जहन्नम में जाएगा। तो मेरे अजीज़ दोस्तों और भाइयों, आज कादियानियत पूरे करियों पर छा जा रही है, जहाँ जहाँ जहालत है वहाँ पर पहुँच रही है। और बहुत से अपने बच्चों को कादियान भेजकर उन्होंने उलमा यानी कादियानी आलिम बनाए हैं, और जो मस्जिदों के मुतवल्ली होते हैं उनको कादियान का हज करवाते हैं और वो उनके मज़हब के कायल हो जाते हैं और उनके ऊपर वो लोग खर्च किया करते हैं, मस्जिदों पर कब्ज़े किया करते हैं। और तीसरे अहमद सर सैयद अहमद ख़ान, जिनको उन्होंने पूरे तौर पर इस्लाम के ख़िलाफ़ उनके ब्रेन वॉश करके उनको ऐसे बना दिया कि नबूवत के बारे में तो आपने उनके ख्यालात सुने थे, और कहा कि जिन्नात के बारे में जिनको ये चीज़ नहीं है, जो पहाड़ों के अंदर रहने वाले इंसान चूँकि छुप कर रहते हैं इसलिए वही जिन हैं। यहाँ तक कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने एक जगह लिखा है कि जन्नत और दोज़ख कोई ज़ाहरी चीज़ नहीं है, दिल के अंदर इंसान के गम जो पहुंचता है, गम जो लाहक होता है वो जहन्नम है, और जो खुशी महसूस करता है वही जन्नत है। अरे वो ज़माना था जबकि एटम को आखिरी चीज़ समझा गया, उसके पीछे कोई चीज़ नहीं है, मावराए कायनात कोई चीज़ नहीं है। तो उस वक्त ये बड़े बड़े उलमा ने दीन को बदल कर किसी भी तरीके से दीन इस्लाम के अंदर है, चाहे उसकी जितनी भी तावील हो, जितनी भी तहरीफ हो, इसको उन्होंने पसंद किया था। लेकिन अल्लाह का शुक्र है इस ज़माने के लोगों को पता चल गया कि एटम टूट चुका है, आज दुनिया मान रही है, इस वरा इस कायनात के पीछे भी एक कायनात है, आज मानने पर मजबूर है। ये अल्लाह का शुक्र है ऐसे ज़माने में हम भेजे गए हैं, वरना वो मुस्तशकीन के और वो उन उलमा के जो उलमा भटक गए थे उनके ज़माने में होते तो पता नहीं हम क्या क्या बन क्या से क्या बन जाते। तो बहरहाल बहुत से उलमा पर उन्हें अपने असरात बताए, जैसे अल्लामा शिबली, और उसी तरीके से अमीर अली जिसने स्पिरिट ऑफ इस्लाम लिखा, चिराग अली, महदी अली, इस तरह के बहुत से शिया ज़्यादा इनसे मुतासर हुए थे। तो बहरहाल और कुछ मुस्तशकीन मुसलमान भी हुए, और जैसे मुसलमान हुए तो उन्होंने मुसलमान ने समझा कि उन्होंने इस्लाम के ऊपर बड़ा एहसान किया है, कोई एहसान नहीं किया। अगर वो मुसलमान हो गए ही तो जिस तरीके से हमारा छोटा बच्चा इस्लाम के बारे में चंद बातें जानता था, बस उतनी ही बातें जानता है, लेकिन उन्होंने बड़ी बड़ी किताबें लिखी, उसके पीछे लोग पढ़ गए और वो किताबों को अपना असल समझा, लेकिन उसके अंदर भी शुबहात पाए जाते थे। मोरिस बुकाई, इसका नाम आपने सुना होगा, ये किताब बहुत ज़्यादा मशहूर हुई थी, यानी तौरात, इंजील, कुरान एंड साइंस, इस बारे में उसने लिखा और ये साबित करने की कोशिश की कि तौरात और इंजील के अंदर जो बातें बताई गई हैं साइंस के मुताबिक नहीं हैं, लेकिन कुरान के अंदर जो बातें बताई गई हैं ये साइंस के मुताबिक हैं, लेकिन हदीस के अंदर जो बातें बताई गई हैं वो साइंस के मुताबिक नहीं हैं, इसलिए अंतुम आलम बिउमूरी दुनियाकुम कहते हुए कई हदीसों का उसने इनकार कर दिया। लेकिन उसके बावजूद बाज़ जमातें ऐसी किताबें लोगों में पहुँचाते हैं और लोगों में शाये करके उसको आम करते हैं। और थॉमस आर्नॉल्ड एक मुस्तशिक है जिसने एक किताब लिखी, दावा इल इस्लाम के नाम से किताब लिखी, और उसने शुरू यानी जहाँ से इस्लाम शुरू हुआ था, मदीना और मक्का हिजाज से जब इस्लाम शुरू हुआ था, उसने सारी दुनिया के अंदर कैसे कैसे इस्लाम पहुँचा और कैसे कैसे इस्लाम फैला इंडोनेशिया तक करके उसने सारी बातें बताई, और आखिर में लिखता है ये मुसलमानों के अमन की तारीख है लेकिन उनकी जंगी तारीख कुछ और है। वन्ना सुम्मा फिर दसमी, अच्छी बातें बताते बताते ऐसे शोशे छोड़ते हैं जिसकी वजह से आदमी परेशान हो जाता है इस्लाम के बारे में। आज इस्लाम को दहशतगर्द बना कहा गया है, आज मुसलमानों को दहशत कहा जाता है, और तो ये तमाम बातें आज की नहीं हैं, इन मुस्तशिकीन ने लोगों को बना बना कर दिया था, शुबहात पैदा किए थे, वही शुबहात को आज दोहराया जा रहा है। अब्दुल्हक मुहद्दिस दहलवी ने एक बड़ी एक पते की बात बताई है, मुस्तशिकीन ने चाहा जिस तरीके से यानी यूरोप के अंदर खाने पीने की चीज़ें छोड़ो कोई रूहानी चीज़ भी नहीं, जितनी किताबें जो मुक़द्दस किताबें
जो आसमान से नाजिल की गई वो सारी की सारी जिन किताबों का जिक्र है वो एशिया की किताबें हैं, तौरात हो, इंजील हो, कुरान हो, सहफ़े मूसा हो, सहफ़े इब्राहिम हो, सारी की सारी एशिया की। तो उन्होंने इन चीज़ों को भी लिया, चाहे जिस तरीके से उन्होंने तौरात और इंजील को लेकर जैसे चाहे तब्दील किया, बाइबल की शक्ल में यहाँ भेजा। ये मामला बिल्कुल ऐसे ही है जैसे यहाँ से जाय की पत्ती लेते हैं और वहाँ ले जाते हैं और वहाँ से पैक करके लिप्टन टी के नाम से हमारे पास भेजते हैं तो हम कहते हैं कि लंदन से आई चाय। तो बिल्कुल उसी तरीके से उन्होंने चाहा कि यहाँ से कुरान को लें और अपना कुरान बनाए, अपना कुरान बनाकर मुसलमानों के पास भेजे ताकि उस कुरान को ये लोग पढ़ सके। चुनाचे अल्लामा अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी एक जगह लिखते हैं, अपने तर्जमाल कुरान के मुकदमे में लिखते हैं, कहते हैं कि जिस वक्त यहाँ पर अंग्रेज़ बराजमान हुआ पूरे तरीके से यानी हावी हो गया तो उसने इरादा किया कुरान को बदल दे। चुनाचे सबसे पहले उसने काम जो किया, जितने प्रेस थे तमाम प्रेस के ऊपर हावी हो गया, तमाम को अपने कब्ज़े में कर लिया। उसके बाद जितने कुरान मजीद के नुस्खे थे बड़ी बड़ी कीमतों पर ख़रीदने लगा। उसका इरादा यह था कि इस तरीके से मुसलमानों के हाथों में से कुरान ख़त्म हो जाएगा तो हम अपना कुरान जैसे चाहे बनाएंगे मुसलमानों के हाथों में देंगे। लेकिन वो ये नहीं जानता था इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने इस किताब को नाजिल किया, हम इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी हम लेते हैं। और उस कुरान को क्या करता जो सैकड़ों हज़ारों लाखों मुसलमानों के सीनों के अंदर जो कुरान मजीद मौजूद है। तो चुनाचे कुरान को बदल नहीं सके, ईशा की सारी चीज़ों को उन्होंने बदल दिया, सारी चीज़ों को अपने कदमे में कर लिया, लेकिन कुरान को वो लोग नहीं बदल सके। उनकी नज़र में काबितुल्लाह और कुरान दो चीज़ें हैं, दो से हमारे ऊपर वो लोग हसद करते हैं। तो बहरहाल तो इस तरह की बहुत सी कोशिशें हुई और उनका तरीक़ेकार क्या था, तरीक़ेकार उनका आज भी है और इससे पहले भी था कि वो लोग बैसात तुल्लाबिया, मतलब ये कि यहाँ से तलबा को वो लोग मिन्हा दिरासिया देते हैं, जाकर वहाँ पर इस्लाम के बारे में आप लोग जाकर वहाँ की यूनिवर्सिटियों में उन्होंने ये खोले अकसाम, यानी जैसे अकसामुस्सुन्ना या क़िस्मुस्सुन्ना, क़िस्मुल्कुरान, फ़ला फ़ला, अंग्रेज़ अपनी यूनिवर्सिटी में अपने कॉलेजों में खोल करें वहाँ पर मुसलमान बच्चों को बुलाते हैं, वहाँ से उनको पढ़ाते हैं और उनके उनके दिमागों के अंदर शुभात पैदा करते हैं, उनको यहाँ भेजते हैं। तो ऐसे बहुत से यानी मुस्तशिकीन के अजनाब जिसको इनको कहा जाता है मुस्तगरिबीन पैदा हुए। और इसी तरीके से बहुत सी किताबें उन्होंने शाये की, कुछ किताबें इस्लाम के लिए फ़ायदेमंद भी हो गई। विंसन एक बहुत बड़ा मुस्तशिक गुजरा है जिसने किताब लिखी मौजमुल मुफहरिस लि अल्फाज़िल हदीस, कई 8 जिल्दों पर यह किताब मुश्तमिल है। और उन्होंने किताब इसलिए लिखी, 50 मुस्तशिकीन को लेकर उसने किताब लिखी थी, उनका इरादा था कि किताब लिखेंगे तो कौन सी हदीस कहाँ है पता चलेगा, वहाँ से हम शुभात तलाश कर सकते हैं। लेकिन मुहद्दिसीन के लिए बहुत काम आ गई वो किताब, आज जो भी लफ्ज़ मिल जाए, जो भी मौजू मिल जाए, फौरन ये हदीस कहाँ कहाँ है, कितनी सनद के साथ है, बड़ी आसानी के साथ यानी उस किताब के ज़रिए पहचान सकते हैं। मिफ्ताहु कुनूज़ सुन्ना उसने बनाया था। तो इस तरीके से कुछ किताबें हमारे काम आ गई, लेकिन कुछ किताबें उन्होंने मुसलमानों के हालात पर लिखे और हालात पर लिख कर उसने कहा कि इस्लाम कुरान हदीस किताबी दीन नहीं है, बल्कि ये दीन अपने अपने इलाके के हिसाब से वो बदलता रहता है। चुनाचे इंडियन इस्लाम हिंदुस्तानी मुसलमानों के बारे में लिखा, जैसे इंडोनेशिया के बारे में लिखता है तो इंडोनेशियन इस्लाम, इस तरह से हर मुल्क का अलग अलग इस्लाम करार देकर कहता है कि मुसलमान अलग अलग हैं, एक नहीं। तो बहरहाल बहुत से शख्सियात को उन्होंने गुमराह किया और बहुत से लोगों पर उन्होंने असरात छोड़े और खुसूसन बहुत से फ़िरक़े बनाने में बहुत उन्होंने यानी मदद की। मुसलमान जितने भी बातिल फ़िरक़े हैं उनके पीछे मुस्तशिकीन काम किया करते थे। तो बहरहाल ये चंद बातें हैं। वलन तर्दान कल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, अल्लाह ताला सही कहा है कि ये लोग जब तक मुसलमान अपना दीन नहीं छोड़ते बराबर वो लोग लगे रहेंगे। लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि आज यूरोप के अंदर जितना इस्लाम फैल रहा है उतना हमारे मुल्कों के अंदर नहीं फैल रहा है।
आज कुरान मजीद को वहाँ पर जितना पढ़ा और पढ़ाया जा रहा है उतना हमारे अपने मुल्कों में पढ़ाया नहीं जा रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा प्रेस अलल इतलाक मदीने मुनव्वरा के अंदर कुरान प्रिंटिंग प्रेस है, वहाँ से अंग्रेज़ ज़बान में बेशुमार नुस्खे निकलते हैं और यूरोप पहुँचते हैं। अभी भी मुतालबा हो रहा है कि और भेजें और भेजें। ऐसे में जब वो अपने दीन से मायूस हो गए तो एक और फ़िक्रा उन्होंने ईजाद किया है जो हमारे तक पहुंच चुका है, वहदतुल अदियान का फ़िक्रा। भले ही हमारा मज़हब तुम्हारे मज़हब पर गालिब नहीं आएगा बल्कि इस्लाम ही ईसाइत पर गालिब आ जाएगा, लेकिन कम से कम हमारे मज़हब को एक मज़हब के नाम से तुम्हारे साथ रख लो। चुनाची एक ही किताब के अंदर कुरान, बाइबल और गीता, और एक ही हाल के अंदर तीनों के लिए इबादत गाहें इस तरीके से उन्होंने बनाया। लेकिन अल्लाह का करना यह हुआ कि लोग कुरान मजीद का मुताला करने के लिए उनके लिए आसानी होगी। एक हिंदू गीता पढ़ने के लिए जब ये किताब ख़रीदता है तो कुरान का मुताला कर लेता है, और एक ईसाई जब बाइबल पढ़ने के लिए किताब ख़रीदता है तो साथ साथ कुरान मजीद का मुताला कर लेता है। और वो हाल जो तीनों की इबादत के लिए बनाए थे, हिंदू और ईसाई तो वहाँ नहीं गए इबादत करने के लिए, मुसलमान गए और वो हाल आज मस्जिदें बन रहे हैं। तो इस तरीके से अपने चर्चों को बेचने के लिए बिल्कुल उन्होंने नीलाम कर रखा है। चुनाचे बर्मिंगम, जहाँ पर मैं जाकर ठहरा था यूके के अंदर, बर्मिंगम के अंदर जो हमारा यानी जमीयत अहले हदीस का जो मरकज़ है, ये चर्च को ख़रीद कर उसने बनाया, उसमें उसके अंदर बनाया गया है, और जिसके अंदर लाइब्रेरी है, और जिसके अंदर स्कूल है, जिसके अंदर ऑफिस है, जिसके अंदर रिहाइश के लिए असाजा की रिहाइश के लिए मकान ही, एक बहुत बड़ा ऐसे लगता है कि एक महल्ला है, एक इमारत, लेकिन एक महल्ला लगता है। वहाँ पर उसको ख़रीद कर अपने मुसलमानों ने, अहले हदीसों ने अपनी ऑफिस बना कर रखा है। ऐसे चर्च सारे के सारे फर्दा सेल वहाँ पर चर्चों के ऊपर लगाया गया है। तो आज वो बिल्कुल मायूस हो चुके हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि वहदतुल अदियान का फिक्रा लाए। चुनाचे एक हाथ में बाइबल और एक हाथ में कुरान लेकर हमारे अपने दुआत या ब्रदर्स जिनको कहा जाए, उन लोगों ने यानी अपने तबलीग के मिशन को जारी रखना समझा। ये मुस्तशिकीन का फैलाया हुआ फिक्रा है। अल्लाह ताला ने तो ये कहा कि अय्युह रसूल बल्लिग मा अंज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफअल फमा बल्लगत रिसालता। अल्लाह ताला ने तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया कि तुम कुरान हदीस को जो कुछ नाजिल किया गया है उसको पहुंचा दीजिए, ये पहुंचा देना, यही तबलीग है और यही दावत है। लेकिन हमने कहा कि जब तक तुम तौरात नहीं पढ़ते, जब तक तुम बाइबल नहीं पढ़ते, जब तक गीता नहीं पढ़ते, इस्लाम की तबलीग नहीं कर सकते, तो बिल्कुल गलत है। तो इस तरह की बहुत सी चीज़ें मुसलमानों के अंदर आ गई हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको ऐसे तमाम शुभात से, ऐसे तमाम अफकार से अल्लाह ताला बाल बाल बचाए, और ऐसे तमाम फ़िरक़ों से हमारे मुसलमानों को बचाए और इस्लाम को बचाए। और जब तक इस दुनिया में रखे अल्लाह तबारक व तआला हमें दीन के ऊपर कायम रखे, ईमान के ऊपर कायम रखे। जब कभी हमारी मौत आए, हमारी ज़बानों पर कलिमे तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह हो, और जो मैदान महशर में जहाँ उठाए जाएँ तो जहाँ नफ्सा नसी का आलम होगा वहाँ पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ताला हमें सिफारिश नसीब फरमाए, और जब जन्नत और दोज़ख का फ़ैसला होगा तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमतों से हमें जन्नतुल फिरदौस में दाखिला अता फरमाए। आमीन कहिए। हाज़ा व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबी अजमाइन।